الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو دوستو اور بزرگو, ایک ہے شمائل اور ایک ہے رضائل. شمائل کہتے ہیں اچھی عادتوں کو اور رضائل کہتے ہیں بری عادتوں کو. تو سب سے اچھی عادت اللہ کو کیا پسند ہے؟ وہ حسن اخلاق ہے, کسی کے ساتھ حسن ظن کرنا, یہ اللہ کو بہت پسند ہے. اسلامی معاشرہ جو قائم ہوتا ہے وہ نماز سے قائم نہیں ہوتا. یہ اگر کسی کے ذہن میں ہو کہ میں نماز بہت پڑھوں, اسلامی معاشرہ قائم ہوگا, وہ دھوکے میں ہے. زکوٰۃ سے قائم نہیں ہوتا, حج سے بھی قائم نہیں ہوتا, کہ خیر خیرات کرنے سے بھی اسلامی معاشرہ قائم نہیں ہوتا. اسلامی معاشرہ جو قائم ہوتا ہے وہ حسن اخلاق سے ہوتا ہے. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں بھائی چارگی کروائی سب کی, یہ حسن اخلاق کے لیے. کسرا کی بیٹیاں جو قید ہو کر آئیں مدینہ منورہ, وہ مسلمان ہوئی, حالانکہ شہزادیاں ہیں, خالی صاحبزادیاں نہیں, یعنی شہزادیاں ہیں, کبھی ان کے ناخن کی تکلیف نہیں ہوئی. انہوں نے حضرت عمر سے کہا, ان کا معاملہ آیا حضرت عمر کے دربار میں کہ بھی لڑکیوں کا کیا کرنا, کسرا کا مال آیا بہت, تاج, اس کا تخت, اس کے قالین, ہیرے جواہرات, یہ مدینہ منورہ میں بہت آئے. ان میں یہ تین لڑکیاں بھی آ گئی, باندیاں نہیں, باندی کی نانی الگ ہوتی ہے, لڑکی کی نانی الگ ہوتی ہے, بیٹیاں یہ بھی آ گئی. تو اسلامی قانون کے اعتبار سے جو بھی مال آیا تو حضرت عمر نے تقسیم کیا, بھئی یہ اس کا, یہ اس کا, یہ اس کا, یہ اس کا. آخر میں یہ تین بیٹیاں رہ گئی, بھئی یہ کس کو دیں, یہ کس کو دیں. تین بیٹیاں ہیں اور کماریاں ہیں, ایک کی عمر 15 سال کی, ایک کی عمر 16 سال کی, ایک کی عمر 19 سال کی. حضرت عمر نے کہا بھی جو قانون ہے اسلام کو اس اعتبار سے بتاؤ تقسیم. حضرت علی بول پڑے, حضرت علی کہا کہ نہیں, یہ ایسے تقسیم نہیں ہوئی. کہ کیوں, مال غنیمت ہے, جیسے اور باندیاں تقسیم کر دی, یہی باندیاں حضرت علی نے کہا دی. حضرت علی جو ہے کھڑے رہے حضرت عمر کے سامنے بھرے مجمع میں, حضرت عمر کا تو فیصلہ ہوتا تھا, حضرت عمر کا ان کا خود کا ایک فیصلہ ہوتا تھا. یہ 20 رکعت تراوی حضرت عمر نے شروع کی اپنا فیصلہ کر کے تاکہ امت مشغول رہے تراوی. تو حضرت علی نے کہا کہ میری سمجھ میں نہیں آتی یہ بات ان بیٹیوں کے بارے میں. حضرت عمر نے کہا غزوہ ہوا, جو جہاد ہوا, جہاد کے اندر مال سارا آیا, تقسیم ہوا, باندیاں بھی آئیں, وہاں کی عورتیں بھی آئیں, تقسیم ہو گئی, غلام آئے, تقسیم ہو گئے. تو یہ بھی اسی طریقے سے
तो हजरत अली ने दो मौकों के ऊपर अपना इश्तिहाद किया, एक इस मौके पर और एक जमल सिफीन के मौके के ऊपर, कि जब हजरत अली का मुकाबला हजरत आयशा के साथ हुआ और तलहा जुबैर ये सारी की सारी जंगें हुई तो मुसलमान आ गए इनके पास। जब आ गए तो हजरत अली जीत गए, सामने वाला जो मुसलमानों का जत्था था वो हार गया। तो सारे मुसलमानों ने कहा, अच्छा हारने वालों में हजरत आयशा भी थी, हारने वाले में हजरत आयशा भी थी। तो सबने कहा भी ये हारे हैं हम जीते हैं, चलो जो है इस दुनिया में तकसीम करो। हजरत अली ने कहा ये नहीं होगा। अरे जी, तो हजरत अली ने कहा कि हजरत आयशा को मानती बनाओगे तुम। हजरत आयशा सुन रही थी खैमे, क्या आयशा को मानती बनाओगे? इसमें ये चीज नहीं हुई, ये पहला, ये दूसरा इनका हजरत अली का इश्तिहाद था कि इसमें ये चीज नहीं होगी, इसमें दूसरी चीज होगी, ये हमारे मातहत है, अब हमारे कानून के एतबार से चलेंगे। इसलिए मैं आयशा बहुत रुई जब ये जुमला सुना, क्या आयशा को बांधी बनाओगे? फिर आयशा ने कहा कि मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात याद आ गई, हुजूर ने मुझे कहा था मेरे इंतकाल के बाद तुम मदीना मत छोड़ो, ये रहना, जो भी हाल आए तुम मदीना मत छोड़ो, मेरे पास ही रहे, और तेरे लिए बदतरीन दिन वो दिन होगा जिस रात में तू एक वादी भी होगी और कुत्तों को भुकते हुए सुनेगी। चला जो ये रात थी जब कुत्ते भौंक रहे थे, हजरत आयशा समझ गई कि बस हुजूर ने पहले ही कहा था, नहीं हदीस भूल गई थी। तो फौरन हजरत अली ने खड़े होकर कहा ये हमारे भाई ने बगा वाले ना भाई, इतना है उन्होंने हमारे खिलाफ एक बात की लेकिन भाई हमारे मुसलमान हैं, हम इनके साथ बांदी वाला गुलाम वाला मामला नहीं करेंगे। फितने हमेशा याद रखना कि नबी ने कभी भी मौत नहीं मांगी है, मौत मांगना हमारे शरीर में जायज भी नहीं, क्योंकि उसके बीमारी आ रही है अल्लाह मुझे मौत दे दे, ये नहीं। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह मौत मांगी है, फितने कि जब फितना आ तो हुजूर ने दुआ मांगी, इदा अरदत बिकौमिन फितनतन फतवफ्फनी गैर मफ्तूनीन, ए अल्लाह जब तू किसी कौम के साथ फितने का इरादा करे, आजमाइश का इरादा करे, तो अल्लाह आजमाइश में पढ़ने से पहले पहले मुझे मौत दे देना। बहुत खतरनाक फितना होता है, कैंसर की बीमारी से भी ज्यादा खतरनाक होता है फितना, दिखता बहुत मीठा है पर अच्छे अच्छे उसके अंदर जो है मुलब्बस हो जाते हैं, पता नहीं होता मैं कहाँ जा रहा हूँ। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौत मांगी और एक हजरत मरियम ने मौत मांगी जब फितने में उबतला हूँ, या लैतनी मित कबल हाज़ा व कुंतु नसियम मंसिया, अरे ये मुझ पर आप तोहमत लग गई, ये आजमाइश आ गई, काश मैं पहले मर जाती तो अच्छा था। यह मरियम की दुआ है, या लैतनी मित कबल हाज़ा व कुंतु नसियम मंसिया, भूली बसरी हो जाती, कोई देखता भी नहीं कुछ भी नहीं, अब गांव वालों को मैं क्या मुंह दिखाऊं। फितना इतना खराब होता है, घर का फितना, कौम का फितना, किसी जमात का फितना या किसी कारोबार का फितना, तो ये फितने अंधेरियों की तरफ होते हैं। आदमी सो भी नहीं सकता, जाग भी नहीं सकता, सुबह उठेगा और फितना सामने खड़ा होगा, सांप की तरह हल करो इसका। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी, इदा अरदत बिकौमिन फितनतन फतवफ्फनी गैर मफ्तूनीन, ए अल्लाह किसी कौम के साथ कहा, घर के साथ नहीं कहा, जब बड़ा फितना कौम के साथ होता है, घर में तो उसके घर का फितना होता है, ये खानदान है उसके खानदान का फितना है वो उसमें चलता रहता है, लेकिन कौम का फितना ये बड़ा फितना होता है, इसमें पूरी उम्मत मुब्तला होती है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इदा अरदत बिकौमिन फितनतन फतवफ्फनी गैर मफ्तूनीन,
तो वो तीन लड़कियों के बारे में हजरत अली ने कहा कि ये बांदियाँ नहीं बनेंगी। हजरत उमर ने कहा अरे क्यों नहीं बनेंगी, दलील तो लाओ, कुरान हदीस से दलील लाओ। तब अली ने कहा मुझे एक दिन का टाइम दीजिए। बहुत अच्छा। अब दूसरे दिन मशवरे में बैठे, हजरत अली जो पहले से आकर बैठ गए मशवरे में। हाँ भी वो तीन लड़कियों का क्या करना है? हजरत अली ने कहा अमीरुल मोमिनीन इसके अंदर जो है कई दायां बायां मामला भी देखा जाता है। अरे क्या देखा? सब बैठे हैं। कौन है? अब्दुल्लाह इब्न अब्बास है, हजरत उस्मान है, अब्दुलरहमान इब्न औफ हैं, बड़े बड़े शुरा वाले, बड़े बड़े यानी काफिलों को लेकर चलने वाले। और यह मुकाबला किसका है? अली का है, हजरत उमर का है। अली ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन मेरी बात आप बहुत ध्यान से सुने, मैं कहाँ कौन सी बात कर रहा हूँ और किस नहज से कर रहा हूँ। ये क्या बेटियाँ किसकी हैं? हजरत उमर ने कहा किस तरह की मुशरिकाएँ हैं? हाँ मुशरिकाएँ हैं। इनकी ज़िंदगी कहाँ गुजरी है? किस तरह के महल में गुजरी है? इनको कुछ पता नहीं है मदीना क्या है, मदीने की ज़मीन क्या है, या के खजूरें क्या है। वो तो ईरान में रही हैं और वहाँ पर भी जो उनकी ज़िंदगी गुजरी है। इसलिए मेरी राय ये है कि इन बच्चियों को, अच्छा वो बच्चियाँ भी सामने बैठी हैं, रो रही हैं, आज हमारे ये दिन आ गए, हम हुकूमत करते थे इन पर, किस तरह हुकूमत करता था, किस तरह जो वट जमाता था अपना, आज ये दिन आ गए बच्चियाँ आपको ना तो नहीं पता। 18 साल की उम्र, 20 साल की उम्र पागलपन की होती है, चाहे लड़की की हो चाहे लड़के की। क्या 18 साल, 20 साल, 22 साल तक लड़का लड़की पागल रहते हैं, उन्हें कुछ पता नहीं होता दुनिया में क्या चल रहा है, खाली इतना देखते हैं सूरज डूबा सूरज डूबा। ये उलमा ने लिखा है, इनको तो कुछ पता ही नहीं, फिर अपने माहौल में रही हुई। हजरत अली ने कहा मेरी राय यह है कि देखिए तीन बच्चियां रो रही हैं, इन तीन बच्चियों को एक महीने के लिए मदीना मुनव्वरा में किसी के घर में छोड़ दिया जाए, जो मालदार रईस घर हो, जिनके यहाँ सलीका हो, ये वहाँ रहें, और तीन महीने के बाद इनको इख्तियार दे दिया जाए कि इनको क्या करना है। एक महीना उनको रख दो तीनों को। हजरत उमर ने कहा कि ठीक हो गया फैसला, भाई फला घर में इनको रखो, कहा इनका खूब इकराम करो, खूब खिलाओ खूब खिलाओ। एक महीना गुंजाइश होगी, यानी एक महीने तक मदीने में रहो, देखो करो ये करो वो करो, कैसा लगता है? उमर तो मस्जिदें नबी में आती रही जाती रही है। 15 दिन के बाद ये क्यों नहीं लड़की आई और कहा कि मुसलमान होने के लिए तैयार हैं और हमने हमारे शोहर की छाँक लिए हैं। हर वैली कहते थे उमर को ये पॉइंट थी, क्या मुसलमान होने के लिए तैयार हैं और हम तीन उन्हें हमारे अपने शोहर भी हमने छांट लिए। वो घूमी फिरी, ये घर अच्छा है, ये घर अच्छा है, ये घर अच्छा है। ये हुस्न अखलाक, हुस्न अखलाक आदमी को यहां तक ले जाता है। और बदगुमानियां हुस्न नफ्स, हजरत अली का उनको सन था, ये कहते थे कि ना हम इनके साथ मामला ऐसा करो। और बदगुमानी ये आदमी को खत्म कर देती, बदगुमानी नबी को भी मुतासर कर देती, हालांकि नबी तो वही वाला होता है। बदगुमानी इतना खराब बीमारी है कि नबी खुद मुतासर हो जाता है। हजरत आयशा पर तोहमत लगी तो खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतासर हो गए। है कौन नबी? आसमान के दरवाजे खुले, कुरान की आयतें नाज़िल हो रही हैं और यहाँ तोहमत चल रही है, और हजरत आयशा के बारे में कोई तज़किरा कुरान में नहीं, और पूरे मदीना में चर्चा चल रहे हैं। इसको कहते हैं आफ़ातुल अख़बार रुवातुहा, कि खबरों की जो है, इसीलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजीलतें बयान
कभी मर्द है औरत है, दोनों में अच्छा कौन? एक जगह मर्द को खड़ा कर दो, एक जगह औरत को खड़ा कर दो। यह दर्जे की बात नहीं है कि दर्जा किसका ऊंचा, दर्जा किसका नीचा, वो तो है रिजाल कव्वामून अला निसा, लेकिन दोनों में अफजल कौन, ये सवाल करो आप किसी से मौलवी साहब से, जैसे रात और दिन अफजल कौन, एक सवाल है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया हदीस शरीफ में, ये हदीस है, अगले जो हदीस कहता हूं, बहुत बरकत वाली है वो औरत, ये हुजूर फरमा रहे हैं, बहुत बरकत वाली है वो औरत जिसके पेट से पहले लड़की पैदा हो। सही है जी, से मुबारक वासला इसने अच्छा राजी है इसके, कि बहुत बरकत वाली है वो औरत जिसके पेट से पहले लड़की पैदा हो। ये फैसला किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका मतलब लड़का पैदा हो और खराब है ये नहीं कहा, बरकत वाली कौन है ये तो वो, और जिसको वैदा कुछ रहा तो, इसीलिए कुरान शरीफ के अंदर देखो अल्लाह फैसला कर रहा है, यह बोली मैं यशा उना था वह यह बोली मैं यशा उद्दुकूर, अल्लाह जिसे चाहता है बेटियां देता है, बेटियां पहले लाए, जिसे चाहता है बेटे देता है, बेटे बाद में लाए, यार जैसे उतर रही है कुरान, जहाँ तस्करा होगा वहाँ लड़की को पहले लाएंगे और दुनिया वाले इसी लड़की को पीछे फेंकते हैं। कि यह बोले मैं यशाउना था वह यह बोले मैं यशाउकू, अल्लाह जिसे चाहता है लड़कियाँ देता है जो कि लड़कियाँ पहले लाए, और अल्लाह जिसे चाहता है लड़के देता है जो कि लड़के बाद में लाए। इसका मतलब लड़का खराब है यूँ नहीं, यूँ अल्लाह को पसंद लड़की है, इसीलिए लड़की लड़की हालांकि उसका हिस्सा कम कर दिया ना, कसा तो लकल दिन कह दिया गया, लेकिन एक महबूबियत के एतबार से उनके लड़की मुकद्दर। ये जुजी फजीलत है आपको कुरान, आप कुरान पढ़ते पढ़ते चलो तो कई जगहों पर लड़कियों का तस्करा पहले आएगा, जहाँ पैदाइश का मामला होगा ना, पैदाइश का, जहाँ पैदाइश का अल्लाह तस्करा करेंगे, या जहाँ पैदा होने का तस्करा करेंगे, जहाँ तुम नुस्खे का मनी का तस्करा करेंगे, या कोई भी चीज़ का, वह लड़की को पहले लाएंगे, लड़के को बाद में लाएंगे। कुरान अर्श अल्लाह अल्लाह भेज रहा है। तो ये बदगुमानी के बारे में कह रहा था कि नबी तक मुतासिर हो जाता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े परेशान है, कौन नबी? तो माँ ऐसा फरमाती थी, एक मर्तबा मैं घर में बैठी हुई, मेरे पास मेरे वालिद साहब आ गए और मेरी वालदा भी आ गई, और दोनों ने आकर मुझे कहा कि आयशा ये क्या है सारा चक्कर, कि मदीना मुनव्वरा में तेरे बारे में क्या क्या चल रहा है, अरे मोबाइल बंद करो भाई, तुमको इतनी भी तमीज़ नहीं है, पता नहीं कब सुधरोगे, कुछ समझ में नहीं आता, इतना बयान किया कि पहाड़ भी मुसलमान हो जावे। अल्लाह हिदायत दे, आमीन कहो भाई। ये मुसलमानों की चीज़ें लेट उठती हैं, हमारी कौम बहुत पीछे है। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन, हज़रत आयशा है, उनके बाद सिद्दीक अकबर है, हज़रत उनकी बीवी हज़रत माँ है, क्यों बैठे हुए हैं और समझा रहे हैं, आयशा बैठी हुई है रो रही है, हुजूर ने जाते जाते देख लिया कि तीनों बैठे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद आ गए, अब बैठ गए। तो मैं आयशा कहती थी जब से मामला चल रहा है पहली मरतबा है हमारे पास, यानी मेरे पास आकर बैठे, और हुजूर ने आकर बाकायदा खुतबा दिया, अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु, भरे मजमे में जैसे बयान करते हैं, यहाँ तो है खाली चार आदमी, खुद हुजूर है, तीन ना बेटियाँ, और पूरा खुतबा मैं ऐसा कहती मैं बैठी हुई सुन रही। फिर हुजूर सलाम ने बात क्या की, ये बदगुमानी, आयशा मैं इसलिए आया हूँ कि अगर तुमसे कोई चूक नहीं हुई
तो अल्लाह ताला बरात नाजिल कर देगा या कोई मामला सामने आ जाएगा। और इंसान है, कोई चूक हो गई तुमसे, माफ़ी मांग लो अल्लाह से। नबी कह रहा है, सही है, उसमें आता है। मैं ऐसा सुन रही, अब मैं ऐसा ने जवाब दिया, अब्बा जवाब दो सिद्दीक अकबर को, अब्बा जवाब दीजिए। सिद्दीक अकबर ने कहा, मैं जवाब नहीं दे सकता, ये तो नदी का मामला है, मैं नहीं बोलने का। अम्मा से कहा, मां आप जवाब दो। तो मां ने कहा, मैं भी नहीं बोल सकती। अच्छा उधर बैठे हुए, ये नहीं कि दूसरा सर कह के चले गए, वही बैठे, लेकिन दिल की फाक, नदी भी मुतासर हो जाता है। इतना बड़ा खतरनाक होता है फितना, आसमान खुला हुआ, वही आ रही है जा रही है, सारा निज़ाम चल रहा है, दूसरी आयतें उतर रही, इनके बारे में खामोश। कभी कभी अल्लाह ताला भी थोड़ा टेंशन में डालते हैं लोगों को। हर वो हाल जो हाल आदमी को अल्लाह से करीब कर दे वो अच्छा हाल है, और हर वो हाल जो हाल आदमी को अल्लाह से दूर कर दे वो बुरा हाल है। तो माँ ऐसा ने जवाब दिया, अलमा ने लिखा है कि माँ ऐसा ने इतना बेहतरीन जवाब दिया कि बड़ा बड़ा बादशाह भी वो जवाब नहीं दे सकता, बड़ा अकलमंद जवाब नहीं दे सकता। माँ ऐसा ने कहा, हजरत ये मेरे वालिद साहब अबू बकर जवाब नहीं दे रहे, मेरी वालदा जवाब नहीं दे रही, अब जवाब आपने मांगा है तो मैं जवाब देती हूँ। यानी अरबी में वो जो जुमले हैं, अरब उलमा जो अरबी से जिसका यानी ताल्लुक है, जो अरबी शागिर्द है अरबी, वो रो देता है ये जवाब सुनकर। हमारे हज़रत शेख़ुल हदीस साहब रहमतुल्लाह अलैह ये जवाब सुनकर बहुत, जब पढ़ाते थे बुखारी शरीफ तो यहाँ पर बहुत रोते थे। माँ ऐसा ने कहा कि हजरत आपने जवाब मांगा है, मेरा जवाब सुन लीजिए, और अब्बा अम्मी अबू बकर आप गवाह रहना मैं क्या जवाब दे रही हूँ। अगर मैं ये कहूँ, मैं ऐसा कह रही हूँ, अगर ये मैं कहूँ कि मुझसे कोई गुनाह नहीं हुआ, मैं बरी हूँ, तो तुम कबूल नहीं करोगे, तीनों कबूल नहीं करोगे, तो तुम्हारे दिल के अंदर फांस पड़ेगी। और अगर मैं ये कहूँ हाँ मुझसे चूक हो गई है, तो फौरन जो है सीधे बैठ कर मैंने कहा, हाँ बता क्या हुआ था, कौन था, सारी तफसील पूछना शुरू करोगे। इसलिए मैं जवाब ये देती हूँ जो याकूब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया था, फसबरुन जमील, मैं सब्र करती हूँ, मेरा मामला अल्लाह जाने और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने, ये मामला मैं अल्लाह को सौंपती हूँ। ये कितना कहकर हज़रत आयशा गुस्से में उठकर सामने उसी दीवार पर उनका बिस्तर वगैरह था, वहाँ जाकर इस तरह मुँह करके, जैसे हुजूर यहाँ बैठे हैं तो उस तरह मुँह करके हज़रत आयशा लेट गई। जी आपूब का जवाब, याकूब अलैहिस्सलाम का जवाब था, वही जवाब मेरा है, फसल बन जाएगी। इतना अब तीनों बैठे हैं, कौन है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हजरत अबू बकर है, उन हजरत आयशा की वालिदा है, तीन एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं। सिद्दीक अकबर को उनके वालिदा को ये फिक्र कि हमारी बेटी का मामला और मामला नबी के साथ, अरे कोई बात शुरू नहीं हुई, ऐसे गुस्से में जवाब देकर वहाँ लेट गई उस तरफ मुंह करके, और फौरन वही के आसार शुरू हो गए। जहाँ वही के आसार शुरू हुए तो सिद्दीक अकबर बहुत रोने लगे कि पता नहीं आसमान से मेरी बेटी के बारे में क्या आएगा। 10 आयतें एक साथ नजर, 10 आयतें एक साथ जब नाजिल हो गई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी वो आयतें सुन ली, सीख ली, सीधे बैठ गए, और हुजूर ने वही बैठे बैठे कहा, हनी अल्लाह का या आयशा, बुशरा या आयशा, खुशखबरी खुशखबरी, तेरे बारे में बारात की आयतें नाजिल हो गई। जब हुजूर ने यह ऐलान कर दिया तेरे बारे में बारात की आयतें नाजिल हो गई, तो वो बगैर खड़े हो गए, और उनकी वालदा खड़ी हो गई, और आयशा का हाथ पकड़ा, चल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शुक्रिया अदा कर। मैं आयशा ने कहा, शुक्रिया अदा नहीं करूँगी, मैं हुजूर का शुक्रिया अदा नहीं करूंगी, मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा करूंगी कि अल्लाह ने मुझे बरी किया। मां ऐसा कहती थी
मैं ये नहीं सोच सकती थी कि मेरे बारे में दस आयत नाज़िल होंगी, मैं ये सोचती थी कि शायद मेरे बारे में खादा जाएगा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या जिब्रील आकर कह देंगे जो आयशा बरी है, लेकिन कुरान में आयत नाज़िल होंगी ये मैं नहीं सोचती। मरियम पर तोहमत लगी, ईसा अलैहिस्सलाम ने बरात की, ईसा अलैहिस्सलाम ने बरात, यूसुफ अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगी तो एक छोटे बच्चे ने बरात की, हज़रत आयशा पर तोहमत लगी तो दस आयतें नाज़िल हुई, ये उनकी फजीलत है कि दस आयतें हैं ये कुरान से। इसका मतलब ये है कयामत तक तोहमत का बाजार रहेगा, ये समझना। इसका मतलब ये कि कयामत तक मर्दों पर सालिहीन पर सालिहात पर तय्यबात पर तय्यबीन पर कोई दाया बाया चकड़ा चलता रहेगा और उसका इलाज सब्र जमीन है। हज़रत उमर ने जोर से कहा कि अमीर हज़रत ये क्या, हज़रत उमर थोड़ा गहरे से, हज़रत ये क्या ऐसा के बारे में आपके दिल के अंदर बात आ गई, और हज़रत उमर ने कहा मुझे एक बात का जवाब दीजिए हज़रत, हज़रत आयशा का निकाह आपने किया है कि आसमानों से करवाया, कहने आसमानों से हुआ, ये कहा जिब्रील अलैहिस्सलाम उनका चेहरा लेकर तो रेशमी रुमाल में आए थे, नहीं आए थे दिखाने के लिए, हदीस में आता है रेशमी रुमाल में जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर आए थे चेहरा, ये है आयशा है आपका निकाह इनके साथ हो रहा है, ये था नहीं बता। तो कल आपके दिल में ये बात क्यों आ रही है, आपने फरमाया फिर बता दें, निकले नहीं रही मेरे दिल से ये बात। तो अब उमर ने जोर से कहा हाजा बहतान और नाज़िल, ये बहतान है, बस इतना जुमला कहा कुरान में वही जुमला नाज़िल हो गया, सुभान कहा बहतान और नाज़िल। तो हमेशा याद रखना फितने के जमाने में आदमी अपने दीन के साथ चिमटा रहे और जमात के साथ भी अब ऐसा चिमटे जो हमारा दीन जाये न हो। मस्जिद से छोड़ दो, ये मस्जिद में कोई फितना हो गया खुदा नखास्ता तो मस्जिद छोड़ दो क्या, ये तो नहीं होगा, नमाज पढ़ने को जाना पड़ेगा आपको, लेकिन फितने मुलबस नहीं होगा। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इदा अरदत लिक़ौमिन फितनतन फतवफ़नी गैर मफ़्तूदीन, किसी नबी ने मौत नहीं मांगी, हुजूर ने मौत मांगी है फितने की वजह से, इशारा कर दिया कि मेरी उम्मत जो है वो फितनों के अंदर चलती रही, आजमाइए कि आपस के टकराव, उसने दुआएं मांगी थी मेरी उम्मत पूरी की पूरी ख़त्म ना हो, कबूल, मेरी उम्मत पर आम अजाब ना आवे, कबूल, मेरी उम्मत आपस में लड़े ही नहीं, अल्लाह ने कहा ये कबूल नहीं, लड़ेंगे, उसके उसूल बताए, यूं चलना, अल्लाह ताला हर किस्म के फितनों से हम सबकी हिफाजत फरमाए।